हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूँ राज, हाजिर हूँ एक नए टॉपिक के साथ। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके पास कोई ऐसी बाइक हो जिसमें डिस्क ब्रेक हो और वो प्रॉपर ना काम करती हो। जैसे कि ये है बाइक, अभी हम आपको इसमें बताने वाले हैं क्या करना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये जो ब्रेक है, ये प्रॉपर काम नहीं कर रही है और थोड़ी सी ब्रेक लग रही है इसमें। ये आप देख पा रहे होंगे, ये लीवर बिल्कुल जब एंड में लग आता है तब यहाँ ब्रेक लग पा रही है। ये देखो। तो मैं आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करके बताऊंगा अभी। तो उससे पहले हम इसमें जो डिस्क ऑयल होता है वो आपको हम चेक करा दे रहे हैं। तो आप देख पा रहे होंगे, इसमें जो इसका ऑयल होता है, डिस्क ऑयल, वो पूरा है। फिर भी ये ब्रेक जो है वो प्रॉपर काम नहीं कर रही है जैसे इसको करना चाहिए। तो आपको करना क्या है, कुछ भी नहीं, बस आपको ये पाना चाहिए होता है 10-11 नंबर। और कोई ऐसी बाइकें हैं जिनमें 9 नंबर भी होता है। आप यहाँ पे देख, इधर और नज़दीक करो। इसको हमें लूज करना होता है। ये जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे ये ऑयल निकल रहा है, इसमें एयर है बनी हुई। इसको नट खोलेंगे और ये जो ऊपर ब्रेक लीवर है इसको दबाएंगे पूरा, और इसको दबा के रखेंगे। और इसको जो ये नट है इसको दोबारा हम टाइट कर देंगे। दोस्तों, आपको एक बात ये ध्यान रखनी है, ये जो लीवर है इसको दबा के रखना है और फिर इसको नट ये जो है नीचे वाला टाइट कर देना है। तो जो इसके अंदर एयर बनी होती है, ये जो पाइप है वो निकल जाएगी। तो हमने इसको टाइट कर दिया है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये ब्रेक लगने लगी। अभी हम आपको व्हील इसका घुमा के दिखाएंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, अब ये प्रॉपर ठीक है। ये देखो, अब ये लीवर यहाँ तक आ रहा है और इसकी ब्रेक जो ठीक है। तो दोस्तों, आपने जैसा कि देखा होगा, ये अभी हमने इसको ठीक किया। उम्मीद है कि आप इसको समझ पाए होंगे। तो दोस्तों, जो आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना। बस वीडियो में इतना ही।